हाय, दिस इज़ डॉक्टर रितु। आज मैं आपको होम्योपैथिक की मेडिसिन बताऊंगी, आस्था एड। आस्था एड कॉफ़ में दी जाती है। कॉफ़ में कब दी जाती है, क्या क्या इंडिकेशंस होते हैं? जब आपको कॉफ़ हो रहा है उस समय आपको इरिटेशन होता है थ्रोट में एंड यू फील सफोकेटेड, बहुत ज़्यादा सफोकेशन होता है खांसते समय। तो ये क्या हेल्प करती है, ये आपकी खांसी को कंट्रोल करती है, आपके जो ब्रोंकाई हैं उनको डायलेट करती है एंड जो भी चेस्ट में म्यूकस जम गया है उसको थ्रो आउट करने में हेल्प करती है। इसका डोसेज क्या रहेगा, एक एक चम्मच दिन में 2 बार आप लीजिए एंड आपको डेफिनेटली फ़र्क आएगा। थैंक यू।